نان مسلم بہن سوال کر سکتی. میرا نام سپنا ہے, میں آپ کو سلام کرتا ہوں. میں ہندو کی گھر کی ہوں, میرا آدمی مسلمان ہے, محمد حامد قریشی. میں یہ سوال پوچھتا ہوں جو پرکھوں سے یہ جات بیت کا چل رہا ہے, تو یہ ہندو مسلمان آپ بولتے ہو جو ہندو مسلمان الگ الگ نہیں ہے, ایک ہے, میں مانتا ہوں. مگر یہ بات ہے جو ہندو بچہ ہوتے ہیں تو ہندو کا سلامی دیا جاتا ہے, جو مسلم بچہ ہوتا ہے اس کو مسلم سلامی دے دیتا ہے, جب ہی اس کا کان میں نماز دیا جاتا ہے. اور جب ہی ہندو کا بچہ ہوتا ہے اس کا نام پہ نام دیا جاتا ہے, کرشن نام دیا جاتا ہے یا رام نام دیا جاتا ہے, جو بھی دیا جاتا ہے. جس کو جیسا شکشا دیتا ہے اس کو ویسے ہی شکشا ملتا ہے. جیسا ہمیں سکھایا گیا بچپن سے بھگوان کو ماننا ہے, ہم بھگوان کو مانتے ہیں, ہم مسلمان دھرم کو بھی مانتے ہیں, ایسا نہیں مانتے نہیں. ہمیں جیسا شکشا دیا گیا ویسے ہی شکشا میں مانتا ہوں. مگر آپ بولتے ہو جو مسلمان ہی ہوئے گا ہندو نہیں ہو سکتا ہے, ایسا کیسے بول سکتا ہے؟ تو پرکھوں اتنی بزرگ لوگ تھے, اتنی جانتے, تو آپ کے ساتھ تو بحث لڑ نہیں سکتے. آپ بہت جانتے ہو تو میں کچھ بھی نہیں جانتا ہوں. ہمارے باپ دادا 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 سب مطلب انہوں نے دیکھ کے آیا, یہ ہم نے بھی دیکھا ہے. ہم ہندو ہی ہوں, مگر جو بڑا بزرگ ہوتا ہے اس کو سمان کر سکتا ہوں. بہن کا سوال ہے اور مجھ سے بحث نہیں کرنا چاہتی ہے, میں بھی آپ سے بحث نہیں کرنا چاہتا ہوں. کر نہیں سکتے کیسے, ہمیں اتنا شکشا نہیں ہے, اتنا بول نہیں سکتے نا. بہن کا سوال ہے کہ میں کہتا ہوں کہ ہندو مسلم ایک ہے, لیکن جو ہندو خاندان میں پیدا ہوتا ہے اسے ہندو شکشا دی جاتی, جو مسلمان خاندان میں پیدا ہوتا ہے مسلم کی شکشا دی جاتی, تو یہ کیسا کہہ سکتے ہیں کہ مسلم صحیح اور ہندو غلط, یہ کیا ہے؟ بہن آپ کہتے ہیں کہ آپ کی شکشا کم ہے, میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں دو جمع دو کتنی ہوتی ہے, دو جمع دو کتنا ہوتا ہے, دو جمع دو کتنا ہوتا ہے, دو جمع دو کتنا ہوتا ہے, چار ہوتا ہے. ماشاء اللہ, تو یہ مت کہو کہ آپ کو شکشا نہیں ہے. اگر گاؤں سے کوئی آتی ہے لڑکی اور کہتی ہے کہ میرے والد نے مجھے سکھایا دو جمع دو پانچ, تو آپ کیا کہیں گے اس سے؟ چار ہوئے پانچ کہہ سکوں گا. تیرے والد کو میتھمیٹکس نہیں آتی تھی؟ نہیں, میرے والد نے تو سکھایا, انہیں کہیں گی اچھا ٹھیک ہے دو جمع دو چار بھی, دو جمع دو پانچ بھی. یہ کہنا غلط ہے, دونوں میں سے تحقیق کرنے پڑے گا کون سا صحیح ہے, اس کے اوپر عمل کرے. نہیں نہیں, میں کیا چاہتی ہوں, ہندو بھی تھے مسلم بھی تھے, دو جمع دو چار بھی تھے, دو جمع دو پانچ بھی تھے. آپ تو ماشاءاللہ بہت ودوان ہیں, آپ جانتے دو جمع دو چار ہے, کتنے لوگ نہیں جانتے دو جمع دو چار ہے, وہ کہتے پانچ ہے. تو کیونکہ خدا نے آپ کو علم دیا, عقل دیے, آپ کا فرض ہے کہ آپ ان سے کہے بہن جی دو جمع جو پانچ نہیں دو جمع جو چار ہے, پھر وہ کہیں گے اچھا اچھا دونوں صحیح ہے. تو آپ بولیں گے نہیں دونوں صحیح نہیں, دو جمع جو چار ہی ہے پانچ غلط ہے. اسی طریقے سے اگر کسی کے والدین نے اسے غلط سکھایا کہ بت پرستی کرنا, جب ہندو مذہبی کتاب میں کہا گیا ہے کہ بت پرستی غلط ہے, تو جس کے پاس علم ہے, میں طالب علم ہوں, میں اسٹوڈنٹ ہوں اسلام اینڈ کمپیریٹو ریلیجن کا, تو مجھے جب علم ہے میں ضرور کہوں گا جو لوگ سے جو غلط کہہ رہے ہیں کہ صحیح چیز کو فالو کرو. میرے ڈسکشن بھی ہوتے, میں آپ سے نہیں بحث کرتا ہوں, لیکن جو ودوان لوگ ہیں ہندو مذہب کے, کرسچن مذہب کے, عیسائی مذہب سے, اسے کہتے ہیں ڈائلاگ. میں اسٹوڈنٹ, وہ پی ایچ ڈی ڈاکٹر, میں میڈیکل ڈاکٹر ہوں, دھارمک ڈاکٹر نہیں ہوں, میں ان سے ڈسکشن کرتا ہوں, ڈائلاگ کرتا ہوں, ڈیبیٹ کرتا ہوں. اگر میں غلط, مجھے غلط ثابت کرو, میں بدلنے کو تیار ہوں. آپ مجھے ثابت کرو کہ جو میں کہہ رہا ہوں غلط ہے, کیا میرا مذہب غلط ہے, میں آپ کے مذہب کو قبول کرنے کو تیار ہوں. اوپن چیلنج.
میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ میں اسلام اور تقابل مذاہب کا طالب علم ہوں. 19 سال تک کے میں بھی میرے والد تھے اس لیے میں بھی مسلم تھا. 19 سال کے بعد جب تحقیق کرنے لگا پتا چلا کہ میں صحیح مذہب میں ہوں, اور پھر دیگر مذاہب کا مطالعہ کیا کہ ہر مذاہب میں اچھی باتیں ہیں. ہر مذاہب میں بدلنے کے بعد بھی, اس مذہبی کتاب میں بدلاؤ آنے کے بعد, کرپشن آنے کے باوجود بھی صحیح چیز لکھا ہے کہ ایشور ایک ہے, اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا چاہیے. اس کے مطلب ہمارے جو بڑی بزرگ ہے, جیسا ہے آپ لوگ شکشا دیتے ہیں ہم لوگوں کو, ایسا ہمارے جو بڑی بزرگ شکشا دیتا ہے وہ غلط ہے. کافی چیز صحیح ہے, کافی چیز غلط ہے. میں آپ کے بڑے سے بڑے گرو کے ساتھ بھی ڈبیٹ کیا ہوں, ڈبیٹ ڈائلگ. ایک آپ کا ہندوستان کا سب ایک بہت مانا ہوا شری شری روی شنکر کے بارے میں سنے آپ نے؟ شری شری روی شنکر سنے؟ یہ لوگ جیسے آپ نے کتاب پڑھ کے آپ جانتے ہو, یہ لوگ بھی کتاب پڑھ کے جانتے ہو. اوریجنل میں کس نے دیکھا؟ بالکل صحیح. وہ کہتا کہ 4 سال سے میں بھگوت گیتا منہ زبانی جانتا ہوں, بھگوت گیتا کا ایک بھی حوالہ نہیں دیا. ایسا نہیں ہے, ایشور ایسا نہیں آتے. اپنے کتنا پونٹیا کہتا ہے, اس جنم کا بول سکتے, کتنی جنم کا کیسے بول سکتے ہو؟ بالکل صحیح. تو میں کہتا ہوں کہ آپ کے جو ودوان کے بڑے سے بڑے ہیں جو پی ایچ ڈی, ان سے کہتا ہوں آؤ ہم ڈسکس کریں ہندوازم میں کیا لکھا. اگر وہ اسلام کو نہیں جانتے, اسلام کو بازو رکھو. میں ثابت کروں گا آپ کی کتاب سے, آپ کی کتاب کے ذریعے کہ خدا ایک ہے. میں نے اتنے حوالے دیا. میں پوچھتا ہوں, اگر میں غلط ہوں تو کہنا چاہیے ذاکر یہ غلط ہے, تمہارے معنی غلط ہے. میں کہتا ہوں کہ آپ کی کتاب کہتی ہے یجروید ادھیائے نمبر 32 شلوکا نمبر 3 اور ستا اپنیشد میں ادھیائے نمبر 4 شلوکا نمبر 19 میں ن تسیہ پرتیما استی, اور پرتیما کی معنی ہے اکس. اس خدا, اس ایشور, اس اللہ کی کوئی پرتیما نہیں, کوئی اکس نہیں, کوئی فوٹوگراف نہیں, کوئی پینٹنگ نہیں, کوئی پکچر نہیں, کوئی بت نہیں, کوئی مورتی نہیں. پھر آپ مورتی پوجا کیوں کرتے ہیں؟ مورتی نہیں پوجا کرے گا تو ایشور تو جا سکتے, جیسا شکشا دیا گیا کتاب میں لکھا گیا ہے. اگر شکشا مورتی پوجا نہیں دے کرے گا, اس کی مطلب جو مورتی پوجا ہی کرو مورتا تو دیکھو گیتا میں مہابھارت میں مورتی نہیں ہے, وہ پڑھو. لیکن آپ اس میں بھی تو شکشا ہے, وہ کان میں دو. آپ مورتی پوجا کرتے ہیں کہ نہیں بہن؟ میں کرتی ہوں, ایسا نہیں کرتا نہیں, مگر غلط کرتی ہوں. مگر وہ بات نہیں بول رہا کہ میں غلط نہیں کرتا. اگر آپ کی سہیلی کہہ رہی ہے 2 + 2 = 5 تو آپ اس کو سدھاریں گے کہ نہیں؟ ہاں سدھارنا تو ہوگا. میں بھی چاہوں گا کہ میں آپ کو ہدایت دوں. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر مورتی پوجا قرآن میں لکھے غلط ہے, اس کو بازو رکھو. آپ قرآن میں نہیں مانتی, آپ کے دھارمک کتاب میں لکھا ہے مورتی پوجا غلط ہے, میں حوالہ دے رہا ہوں. تو پھر آپ کیوں کر رہے ہیں؟ مگر ایشور کو بلانا, جیسے ان کو شکشا دیا گیا جی اس دھرم کو ایسا بلایا جائے, ایشور کو ہی بلایا جاتا ہے. ایک ایک چیز پہ ڈسکس کرے پھر دوسری چیز پہ جائے. میرا پہلا سوال ہے, مورتی پوجا جب غلط ہے تو کیوں کرتی ہے آپ؟ بت پرستی کیوں کرتی ہے؟ ابھی ان پورکوں نے وہ ایسا کر کے آیا, آج کی تو بات نہیں, ہم نے منع کر دیا چلو ہم نے نہیں کر رہا ہوں, مگر یہ پورکو جب بھی زمانہ سے کر کے آ رہا ہے. یہ لوگ تو نہیں بولے گا جیسے ہم نہیں کریں گے, وہ تو نہیں کر سکتا ہے نا. اگر زمانے سے دیہات میں سکھایا جا رہا ہے 2 + 2 = 5 ہے تو آپ اس کو مانیں گی؟ میرے پورکے کہتے تھے دنیا چپٹی ہے, میں مانوں گا. میرے پورکے کہتے تھے دنیا چپٹی ہے. میں پوچھتا ہوں دنیا کیا ہے آج؟ دنیا چپٹی ہے کیا؟ دنیا گول ہے. گول ہے, ماشاء اللہ. آپ تو ودوان ہیں, آپ تو جانتی ہے. تو اگر میرے باپ دادا کہتے تھے دنیا چپٹی ہے تو کیا کروں میں, اس کی بات کو مانوں کیا, چھوڑ دوں؟ تو اس ٹائم کیا زمانہ چلتا نہیں تھا. بالکل صحیح, آج کا زمانہ ہے. آپ اس ٹائم بلکہ اچھا زمانہ تھا, ابھی کا جو زمانہ ہے نا اس ٹائم بلکہ اچھا تھا. پہلے نہیں ہے, پہلے ایسے پرچار نہیں ہوتے تھے جہاں کروڑوں لوگ ایک ساتھ میں دیکھ سکتے تھے. آج کے پرچار میں یہاں لاکھوں لوگ جمع ہیں, لاکھوں لوگ کے ساتھ ساتھ ٹیلی ویژن پہ کروڑوں لوگ دیکھتے ہیں, تو آپ کو کوئی ابھی کوئی بہانہ نہیں ملے گا. کروڑوں لوگ کے سامنے آپ کو کہا گیا ہے کہ مورتی پوجا غلط ہے, پھر بھی آپ کریں گی تو آپ کو کوئی بہانہ نہیں رہے گا. باقی مورتی پوجا غلط ہے, مگر میں ایک دھرم کے بارے میں بولا جو ان میں جو لکھا گیا آپ کی قرآن شریف میں, جیسے لکھا گیا ہمارے گیتی محاربت میں لکھا گیا, مگر وہ پڑھنا تو گناہ نہیں ہے نا. نہیں کدھر, میں نے کب بولا کہ گیتا, میں بھی گیتا پڑھتا ہوں. میں نے کب کہا کہ گیتا پڑھنا غلط ہے؟ میں بھی گیتا پڑھتا ہوں, میں بائبل بھی پڑھتا ہوں, میں یہودی کتاب بھی پڑھتا ہوں, وید بھی پڑھتا ہوں. آپ نے کتنا پڑھا مجھے پتا نہیں. میں پڑھا نہیں ہوں, میں ان پڑھ ہوں. میں لیکن پڑھا ہوں. آپ اسی لیے میں پہلے ہی بولا آپ کے ساتھ بیعت نہیں لڑ سکتی, آپ کی برابری کرنا بھی میرا کام نہیں. ہاں تو میں آپ سے بیعت نہیں کر رہا ہوں, میں صرف التجا کر رہا ہوں.
मगर मैं बोल रहा हूँ हमारे पुरखो ये जो करके आया तो ये क्या गलत है। इसीलिए मेरे पुरखो कहते थे कि जमीन चपटी है, दुनिया चपटी है, तो मानू मैं उसकी पुरखो की बात। मैं पुरखो की इज्जत करूंगा भाई, मेरे बड़े थे, मेरे बाप दादा थे। इज्जत करना जरूरी नहीं कि उनकी बात को मानना। अगर मेरे पुरखे कहते थे 2 जमा 2 5 तो क्या मानू? मैं कहूंगा मैं उनके अदब से पेश आऊंगा, मैं उनको गाली नहीं दूंगा, मैं उनकी इज्जत से निकालूंगा, प्यार से आऊंगा, लेकिन कहूंगा कि आप गलत है। अगर नहीं भी कहूंगा तो कम से कम मेरी जिंदगी में उसके ऊपर अमल नहीं करूंगा। तो मैं पूछना चाहता हूं कि जो आपकी धार्मिक किताब कहती है, आपकी शोहर की किताब, आप शोहर से शादी किए ना, लव मैरिज था? हाँ। सही था क्या गलत था अलग बात है, लेकिन जब आप अपनी शोहर की इतनी मोहब्बत करती है, शोहर आपकी मोहब्बत कर, शोहर आपसे मोहब्बत करते हैं ना? करते ना। मैं भी मेरी बीवी से बहुत मोहब्बत करता हूँ, मैं मेरी बीवी से सबसे ज्यादा मोहब्बत करता हूँ, मैं मेरे बेटियों से भी मोहब्बत करता हूँ, दिखरा और रिश्ता से। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपके शोहर आपसे मोहब्बत करते, वो नहीं चाहते कि आप जन्नत में जाए? आप चाहते कि आपके शोहर जन्नत में जाए क्या? नहीं जाए क्या? नहीं। तो मैं पूछता हूँ कि अगर एक गाड़ी है, एक गाड़ी जब चलती है, एक पहिया है साइकिल का, दूसरा पहिया ट्रैक्टर का, गाड़ी चलेंगी क्या? नहीं चलेंगी ना, नहीं चलेंगी, इम्बैलेंस। तो इसीलिए हमें देखना चाहिए कौन सा टायर सही है। चारों टायर अगर लगा देंगे साइकिल के तो बन जाएंगे हाथ गाड़ी, अगर ट्रक के टायर तो बन जाएगा ट्रक। तो हमें ये देखना, तहकीक करना चाहिए। मैं ये नहीं कहता हूं कि आंख बंद करके आप अपनी शोहर की बात को मानो। पढ़ा लिखा होना जरूरी नहीं है, लेकिन जहन होना जरूरी है। हमारे आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो भी अनपढ़ थे, लेकिन सबसे जहीन थे। तो मैं आपसे पूछता हूं, जब साफ तौर पे किताबों, आपकी किताबों में, हिंदू मजहब की किताब में और कुरान में लिखा है, आपके पुरखे अगर गलत चीज कहते थे तो आपको गलत चीज पे अमल करना जरूरी है? नहीं। तो आप क्यों नहीं बुतप्रस्ती छोड़ते? आप कहते हैं आप शोर से मोहब्बत करते हैं, करते हैं क्या? नहीं, क्वेश्चन मार्क है। हाँ। क्वेश्चन मार्क है। हाँ। ये ऊपरी मोहब्बत है। सही मोहब्बत होगी तो मैं चाहूंगा कि इस दुनिया में भी और आखिरत में भी मेरी बीवी मेरे साथ हो। आप नहीं चाहेंगे आपके शोर आपके साथ हो? हाँ। हो गया नहीं। हाँ। तो आप ये नहीं तहकीक करेंगे कौन सही आपका शोर क्या? आप नहीं, वो मान तो मेरा शोर क्या है, मगर उनका भी मान तो, मगर ये मूर्ति पूजा है इसका छोड़ सकते, मगर मेरा धर्म का जो नाम है वो तो कान में लेना मैं जरूर। धर्म का नाम की बात कर रहे आप? हाँ। नाम की? नाम से मैं भी हिंदू हूँ। क्या हूँ? हिंदू। हिंदू का मतलब हिंदुस्तान में रहने वाले को कहते हिंदू। हाँ। ये लफ्ज सबसे पहले वजूद में कैसे आया? जब अरब लोग हिंदुस्तान में आए तो उनने ये लफ्ज हिंदू दिया। हिमालय के हिंदू और हिंदू के दूसरे कुछ लोग कहते। इसीलिए आज जब मैं जाता हूं गल्फ कंट्री में, सऊदी अरब में कहते हिंदी है, जाकिर हिंदी है, तो लफ्जी मानी से मैं हिंदू हूं। इट्स अ ज्योग्राफिकल डेफिनेशन। जो हिंदुस्तान में रहता है उसे कहते हैं हिंदू। ये मजहबी डेफिनेशन ने ज्योग्राफिकल डेफिनेशन। मैं हिंदुस्तानी हूं, लफ्ज के डेफिनेशन से मैं हूं हिंदू। लेकिन अगर आप कहेंगे धार्मिक हिंदू जो बुत परस्ती करता है तो मैं वो हिंदू नहीं हूं। आपने कहा कि आप भी बुत परस्ती नहीं करेंगे तो वैसे आप भी हिंदू नहीं है, लेकिन आप लफ्ज को पकड़ना चाहते हैं, हिंदुस्तान में रहते हैं तो आप हिंदू नहीं सकते। मैं भी हिंदू, मैं मुसलमान हिंदू हूं। ज्योग्राफिकल डेफिनेशन आप समझ रहे? आप बहुत नहीं है माशाल्लाह। तो बहुत से लोग प्रोफेसर होते और समझते नहीं, आप कहते हैं कि आप पढ़ने और समझ रहे माशाल्लाह। तो ऐसा इल्म का क्या फायदा जो आपको खुदा की तरफ नहीं लेके जाए? कल मेरी तकरीर थी, इल्म तालीम दोनों जहां के लिए। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप अपने आप को हिंदू कहती है क्योंकि आप हिंदुस्तान में, तो मैं भी अपने आप को हिंदू कहता हूं। आप बुत परस्ती को छोड़ दो क्योंकि आपके हिंदू मजहबी किताब में भी लिखा हराम में, तो आप बुत परस्ती को छोड़ने तैयार है?
तैयार है माशाल्लाह, मानते ही खुदाई के आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है माशाल्लाह, उसका मतलब मुस्लिम है तो आदमी के पास आएगा तो मुस्लिम ही है जी, आदमी मुसलमान होएगा तो औरत जात मुसलमान ही होता है, औरत जात का आदमी है तो मुसलमान है, कभी कभी जरूरी नहीं उल्टा भी होता है, जो औरत है वो आदमी बन जाता है, क्योंकि एक मैं कहूंगा सही है क्या बताने, दिल लगाया हदीस है तो परी क्या चीज है, तो प्यार अंधा भी होता है। मेरी उर्दू इतनी महान नहीं है, तो शेख फैजुर रहमान मुझ पर हंसेंगे, उन्हें कौन सा शहर कह दिया ऐसा, सब शहर पब्लिक के लिए नहीं होते, तो मैं कहना चाहता हूं कि आपने शादी तो किया मोहब्बत तो की, लेकिन अमल में आप अगर बुत परस्ती को छोड़ने तैयार है, एक खुदा को मानने तैयार है, एक और मानने को तैयार है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है, तो आप अपने आप को मुस्लिम कह सकती है। मैं मुस्लिम तो हूँ माशाल्लाह, तो आप मानते हैं कि खुदा एक है, आप मानते हैं बुत परस्ती गलत है, गलत है, आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है, आपको कोई भी जबरदस्ती कर रहा है इस्लाम कबूल करने के लिए, नहीं नहीं माशाल्लाह, कितने साल पहले आपकी शादी हुई, मेरे को अभी 9 साल हो गए, 9 साल हो गए, आपके शोहर ने जबरदस्ती नहीं किया, सही क्या है गलत क्या बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन आज आप अपने दिल से कबूल करना चाहती है इस्लाम, हाँ, आप पे कोई भी दबाव नहीं, नहीं, आप दिल से करना चाहती, इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा आप उसे दोहराइए, अशदु अशदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह वअशदु वअशदु अन्ना अन्ना मोहम्मदन मोहम्मद मोहम्मदन मोहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु वरसुलुहु वरसुलुहु, मैं शहादत देती हूँ, ये मैं शहादत देती हूँ के अल्लाह अल्लाह के अलावा अलावा कोई कोई माबूद नहीं, माबूद नहीं है, और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर पैगंबर और बंदे हैं बंदे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह, आप 9 साल के बाद अब मुसलमान हो चुकी है, मैं दरख्वास्त करता हूँ कि आप इस्लाम का इल्म हासिल करो, कुरान मजीद तर्जुमे के साथ पढ़िए और उसके ऊपर अमल कीजिए, और आपकी ये शहादत ने मेरे कल की तकरीर को मुकम्मल किया है, मैं कह रहा था तालीम दोनों जहां के लिए, वो तालीम आप पीएचडी पाओ पीएचडी करो टीचर बनो प्रोफेसर बनो, लेकिन आपके रब के करीब नहीं लेके आएंगे, आपके खालिक के करीब नहीं लेके आएगा वो तालीम, तो फायदा क्या है, तो आप उस प्रोफेसर से बेहतर है जो उसका तालीम उसको रब की तरफ नहीं लेके आ रहा है, मैं आपको शाबाशी देता हूं और अल्लाह से दुआ करता हूं कि आपको इस जहां और आखिरत में इंशाल्लाह जन्नत दे। आपको सलाम, आपके जितने भी मुस्लिम भाई है उसको भी मेरा सलाम। माइक नंबर 5 में कोई खातून हो गैर मुस्लिम तो सवाल कीजिए। सलामुअलैकुम, मेरा नाम संगीता है, मेरे शोहर ने इस्लाम कबूल किए, मैं हिंदू हूँ तो उन्होंने मुझे इस्लाम के बारे में सब कुछ बताया और मुझे कुरान की किताब लाके दी और मैंने उसे अमल किया कि अल्लाह एक है और मूर्ति पूजा गलत है, तो मैंने इस्लाम कबूल की और मुझे इस्लाम करना है। माशाल्लाह, आज लगता है जो शोहर के बीवियां गैर मुस्लिम थे आज अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे रहा है, और शुरू में जो कहती रहा है लोग उसे खुद दोहरा रहे। बहन, मैं फिर से आपसे पूछना चाहता हूँ, आप मानते हैं कि खुदा एक है? हाँ। आप मानते हैं कि खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं? जी हाँ। आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है? हाँ। मूर्ति पूजा गलत है? गलत है। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी हाँ। माशाल्लाह, आपको कोई भी इस्लाम कबूल करने की जबरदस्ती कर रहा है? जी नहीं। बहन, आपकी कितने साल पहले शादी हुई? मेरी शादी को 15 साल हुए। माशाल्लाह, 15 साल से शोहर आपके साथ कोशिश कर रहे हैं? हाँ, कोशिश
माशाल्लाह 15 साल के बाद उसकी कोशिश का आज आपको फल नजर आ रहा है कि अकेले में नहीं सारे मजमे में लाखों के मजमे के सामने आप शहादत देना चाहती है। इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा और आप उसे दोहराइए। आपको कोई भी जबरदस्ती कर रहा है इस्लाम कबूल करने के लिए? जी नहीं। कोई भी जबरदस्ती नहीं, कोई भी दबाव नहीं? नहीं, किसी का दबाव नहीं। आपके शोर के तरफ से कोई दबाव? जी नहीं। आपको कोई वार्निंग नहीं दी आपके शोर ने? ना मैं शादी नहीं करूंगी तो तलाक दे दूंगा? जी नहीं। कोई वार्निंग नहीं? मैं अपनी मर्जी से तो इस्लाम कबूल करना चाहती हूँ। माशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा और आप उसे दोहराइए। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु व रसूलुहु। मैं शहादत देती हूँ, मैं शहादत देती हूँ के अल्लाह के अलावा अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, कोई माबूद नहीं और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं। माशाल्लाह मुसलमान हो चुकी है और अल्लाह आपको जजाए खैर दे। और मैं दुआ करता हूँ कि आप इस्लाम के बारे में और पढ़िए, कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़िए और उसके ऊपर अमल कीजिए। कुरान मजीद इंसानियत के लिए सबसे बेहतरीन किताब दुनिया में है। सारी दुनिया में सबसे बेहतरीन किताब है कुरान मजीद हिदायत के लिए। आप उसका तर्जुमा पढ़िए और उसके ऊपर अमल के लिए इंशाअल्लाह मैं दुआ करूंगा कि अल्लाह आपको इस जहां और आखिरत में भी इंशाअल्लाह जन्नत फरमाए इंशाअल्लाह। और मेरा एक सवाल है, ताकि मैं इस्लाम कबूल की हूँ तो मुझे इस्लाम के तरीके निकाह करना पड़ेगा क्या? बहन का अहम सवाल है, क्या आपने इस्लाम कबूल कर चुके हैं तो क्या इस्लाम के तरीके से निकाह करने पड़ेगा? बेशक, क्योंकि पहले आपने कैसे निकले क्या मैं जानता नहीं हूँ, लेकिन अगर सही तरीके से जिस तरीके से निकाह करना चाहिए नहीं किया आपको करना पड़ेगा। और एक चीज जरूरत है, आपके शोहर होने वाले शोहर या शोहर को मेहर देने पड़ेगा। आपका फायदा है। आप मेहर पूछ सकती है कि आपके शोहर या आपके होने वाले शोहर से क्या मुझे 1 लाख मेहर दो? हो सकता है आप 2 लाख पूछ सकती है, मुझे पता नहीं क्या ताकत है आपके शोहर की, 5 लाख भी पूछ सकती है, मेहर पूछ सकती है। ये आपका हक है क्योंकि कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह निसा में सूरह नंबर 4 आयत नंबर 4 कि शादी के वक्त अपनी होने वाली बीवी को एक तोहफा दो जिसे कहते हैं मेहर। मेहर शादी के लिए निकाह के लिए फर्ज है और आपको इस्लामिक तरीके से शादी करने पड़ेगा। और इंशाअल्लाह कोशिश करो कि जितनी भी आप में जितनी भी आप जानकारी रखते हैं इस्लाम के बारे में उसके लिहाज से आप और आपके शोहर उसके ऊपर इंशाअल्लाह अपनी जिंदगी बसर करें। बहुत आंसर द क्वेश्चन। जी माइक नंबर 1 में कोई नॉन मुस्लिम भाई सवाल कीजिए। जाकिर साहब सलाम अलैकुम, मेरा नाम अर्जुन है, मैं मुंबई का हूँ, मैं हमेशा परेशान रहता हूँ। तो मैं एक दिन सिकंदर भाई को मिले थे, 1 साल हो गया, तो मुझे कलम लिख के दिए, मुझे कलमा पढ़ने के आपसे, बस सब लोग से मुझे दुआएं चाहिए। सब भाई बहन इसके लिए आज दुआ करें प्लीज। भाई ने कहा कि वो 1 साल से परेशान है और वो इस्लाम कबूल करना चाहता। भाई साहब इस्लाम का मतलब है शांति। शांति मैं दुआ करता हूँ कि इंशाल्लाह आपको शांति मिले। मैं पूछना चाहता हूँ कि आप मानते हैं कि खुदा एक है? हाँ मानता हूँ। आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है? हाँ गलत है। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? हाँ पैगंबर है। आप कितने वक्त से इस्लाम के बारे में पढ़ रहे हैं या इस्लाम के बारे में कसरत देख रहे हैं? अरे 1-2 महीना हो गया। 1-2 महीना माशाल्लाह। आप इस्लाम की चीज के ऊपर जो भी आप इस्लाम के बारे में जानते हो उससे खुश है? हाँ। आप इस्लाम दिल से कबूल करना चाहते हैं? हाँ। आप पे कोई भी जबरदस्ती कर रहा है? नहीं। कोई भी दबाव? नहीं नहीं। आपका दोस्त का दबाव है क्या? नहीं करेंगे तो मारूंगा। खाली एक सवाल है। हाँ जी सवाल पूछिए। अभी इस्लाम कबूल करने के बाद देव देवता कुछ से जी इस्लाम कबूल करने के बाद देव देवता से डर लग रहा है? देव देवता भाई ने कहा कि इस्लाम कबूल करने के बाद देव देवता से डर लगता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 160 में कि अगर अल्लाह आपके साथ है, अल्लाह मदद आपकी करे, अल्लाह मतलब ईश्वर
ईश्वर ने परमेश्वर, ये ईश्वर जो ये हिंदी लफ्ज है ना, इसमें मिलावट, ईश्वर मतलब ईश्वर के ऊपर होता है परमेश्वर, तो इसलिए परमेश्वर कह रहा हूं मैं। ये अल्लाह वर्ड एकदम साफ है। गॉड भी अंग्रेजी में मिलावट, गॉडेस, गॉड फादर, गॉड मदर, मिलावट हो सकती है। खुदा, ना खुदा, ईश्वर, परमेश्वर, देव, देवता, देवी, ये सब मिलावट है, इससे डरो मत। सही लफ्ज है अल्लाह। अगर अल्लाह आपकी मदद करता है, कुरान मजीद में इसका जिक्र आता है, सूरह इमरान में, सूरह नंबर 3 आयत नंबर 160 में, तो कोई भी आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता है। लेकिन अल्लाह आपकी मदद नहीं करेगा तो कोई भी आपको बचा नहीं सकता। इसीलिए कह दो मोमिन से कि अल्लाह पे ईमान लाओ। अगर आप अल्लाह आपके साथ है तो कोई भी आपका बाल भी नहीं बाका कर सकता है, कोई भी देव देवता छोड़ो, कोई भी इंसान नहीं। तो इसीलिए मोमिन को परमेश्वर सबसे ऊंचे, जो हमारा खालिक है, हमारा रब है, हमारा बनाने वाला है। हो सकता है कि शैतान आपको भड़का सकता है, ऐसा करोगे तो हो सकता है कि आपके पड़ोसी आपको मारेंगे, आपके पड़ोसी आपको नुकसान पहुंचाएंगे, ये जो देवता है आपको, ये आपको शैतान भड़का रहा है और ये शैतान का काम है। इसीलिए हम कहते हैं औज़ु बिल्लाह मिन शैतानिर रजीम, हम पना चाहते हैं शैतान मर्दूद से, अल्लाह के पास हम पना लेते हैं शैतान मर्दूद से। सबसे ज्यादा आपको पना जो दे सकता है वो एक ही है, वो अल्लाह। तो आप दिल से कबूल करना चाहते, आपको कोई भी दबाव नहीं, आपके दोस्त की तरफ से नहीं, कुछ कोई माली दबाव कोई नहीं, कुछ दिल से उस आवाज के साथ। हाँ। इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा और आप उसे दोहरा सकते, अशदु अशदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशदु व अशदु अन्ना अन्ना मोहम्मदन मोहम्मद अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु व रसूलुहु। मैं शहादत देता हूँ, मैं शहादत देता हूँ के अल्लाह के अलावा, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं। माशाल्लाह मुस्लिम हो चुके, और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि आपकी परेशानी को दूर करे, और मैं चाहता हूँ कि आप कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़े। कुरान जो जबान आपको अच्छी आती है, हिंदी आती है तो हिंदी में पढ़िए, मराठी आती है मराठी में पढ़िए। कौन सी जबान आप जानते हैं सबसे बेहतर? मराठी। इंशाल्लाह मैं दरख्वास्त करूंगा वॉलंटियर से कि मराठी का कुरान लिखा है, और मैं मेरी दरख्वास्त है कि आप मराठी में कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़िए, उसके ऊपर अमल करिए। कुरान मजीद पढ़ने से आपके अक्सर परेशानियां दूर रहेंगी, क्योंकि कुरान में लिखा है कि कुरान एक शिफा है बहुत से परेशानी के लिए। भाई साहब कुछ कहना चाहते हैं? सारे भाई बहनों से आज इसके लिए दुआ करवाइए प्लीज। क्या दुआ करूं? दुआ करवाइए, परेशानी दूर हो। सब भाई बहनों से बोलिए आप। इंशाअल्लाह भाई साहब चाहते हैं कि यहाँ का जो मजमा है वो भी दुआ करे कि हमारे लौटे हुए मुस्लिम के बारे में के दुआ करे अल्लाह से क्या उनकी परेशानी दूर करे। और मैं दुआ करता हूं अल्लाह से कि आप इस्लाम में दाखिल हुए, और दुआ करता हूं कि आप मुस्लिम जैसा मरे। मुस्लिम जैसा मरना और अहम है, मुस्लिम जैसा मरना और अहम है। और दुआ करता हूं कि अल्लाह आपको जन्नत नसीब फरमाए। ठीक है, जी। माइक नंबर 2 में जो भाई खड़े हैं वो सवाल कीजिए। मेरा नाम विजय सोनी है, मैं मध्य प्रदेश MP से आया हूँ, एक छोटा सा काम करता हूँ यहाँ। और मैंने सुना कि यहाँ जाकिर का प्रोग्राम हो रहा है, मेरे अंदर ऐसे कुछ भी नहीं है, मैं मानता हूँ कि खुदा अल्लाह पाक एक है, ईश्वर एक है। कुरान बाइबिल हर जितने भी मजहब कभी किसी को गलत राह नहीं दिखाते, फिर भी इंसान भटकता है क्यों? आज लोगों को बीमारियां हो रही, ट्रेन से जा रहे हैं, गिरते हैं, मरते हैं, बीमारियां, अंधे, लंगड़े, लूले, क्यों? ऐसी क्या कमी है? अल्लाह पाक से हमको दुआ करना चाहिए कि हमें अल्लाह पाक एक नेक इंसान बनाए और दुनिया में रहना चाहिए, फिर भी ऐसा क्यों? भाई साहब का सवाल है कि मानता है कि अल्लाह सुब्हान तआला एक है, और वो कहते हैं कि बाइबल, कुरान, वेद, ये सब मजहब की किताबें सही चीज सिखाते, फिर भी इंसान भटकता क्यों? ये कहना कि सारी मजहबी किताब जो आज मौजूद है सही कहती है, मैं इस बात को नहीं मानता हूं। मैं एक तालिबे इल्म हूं,
मैंने बाइबल पढ़ चुका हूं, वेद पढ़ चुका हूं, गीता पढ़ चुका हूं और कुरान मजीद भी पढ़ चुका हूं। कुरान के अलावा जितनी दीगर मजाहब की किताब है इन सालों में इनमें मिलावट हो चुकी है। बाइबल के स्कॉलर्स कहते हैं कि बाइबल हैज बीन करप्टेड, इट हैज बीन कंकॉक्टेड, इट हैज बीन फैब्रिकेटेड। तो कुछ चीज लेकिन बाइबल में अब भी सही है, कुछ चीज सही है, कुछ चीज गलत है। बाइबल में कितनी अनसाइंटिफिक चीजें हैं। खाली आप पहला चैप्टर, पहली बुक पढ़ेंगे जेनेसिस चैप्टर नंबर 1, उसी के अंदर आपको कई अनसाइंटिफिक चीज मिलेंगे। इसमें लिखा है बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर नंबर 1 वर्स नंबर 16 में कि खुदा ने दो बॉडीज बनाए, दो लाइट देने के बॉडीज बनाए जो रोशनी देती है, सूरज जो दिन में रोशनी देता है, चांद जो रात में रोशनी देता है। आज की साइंस कहती है कि चांद की खुद की रोशनी है ही नहीं, वो रिफ्लेक्टेड लाइट है। उसका मतलब बाइबल के अंदर खुदा ने गलती की नहीं, नहीं। इसमें इंसान ने मिलावट की। और ऐसे में सैकड़ों मिसाल दे सकता हूं, वक्त की किल्लत होने की वजह से नहीं देना चाहता हूं। इसी तरीके से वेद में भी मिलावट है, ओल्ड टेस्टामेंट में मिलावट है, न्यू टेस्टामेंट में। कुरान एक वाहिद मजहबी किताब है जो 1400 साल के बाद भी माशाल्लाह पाक है, क्योंकि अल्लाह सुबहाना व तआला फरमाते कुरान मजीद में सूरह 15 में, सूरह हिजर सूरह नंबर 15 आयत नंबर 87 में कि मैंने ये कुरान नाजिल किया हूं और मैं इसकी हिफाजत करूंगा। मतलब जितनी मजहबी किताब पहले आए वो सिर्फ एक वक्त के लिए थी, इसीलिए खुदा ने उसे अहम नहीं समझा कि उसे महफूज रखे, क्योंकि कुरान मजीद इंसानियत के लिए आखिरी पैगाम है। अल्लाह ताला खुद अपने आप पे लेते हैं और कहते हैं कि इस किताब में कोई भी मिलावट नहीं कर सकता, और इस किताब के जरिए अगर आपको पढ़ेंगे तो कभी भी भटक नहीं सकते। पढ़ने के बाद अगर उस पर अमल करेंगे तो कभी भी नहीं भटक सकते, पढ़ने के बाद उसके ऊपर अमल नहीं करेंगे तो भटक सकते हैं। आप पूछते हैं क्यों इंसान भटकते, क्योंकि इंसान की फितरत है। इंसान को अल्लाह सुबहाना ताला ने फ्री विल दिया है, फ्री विल मतलब आपको इजाजत दी है कि आप अल्लाह की बात को माने और चाहे तो न माने। बाकी जितनी अल्लाह के मखलूकात है, ऑल द क्रिएशन हैव गॉट नो फ्री विल एक्सेप्ट फॉर जिन एंड इंसान, इंसान और जिन को छोड़ के बाकी क्रिएशन को कोई भी फ्री विल नहीं है। इंसान अल्लाह के सबसे बेहतरीन क्रिएशन है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते कि इंसान चाहे तो अल्लाह के अहकामात पे अमल कर सकता है, चाहे तो नहीं कर सकता है। अगर आप अमल करेंगे तो आप फरिश्ते के भी ऊंचे हैं। जी जी, क्योंकि फरिश्ते को कोई इजाजत नहीं अल्लाह के खिलाफ जाने के लिए, जो अल्लाह बोलता मानते हैं। अगर आपके पास फ्री विल होने के बाद आप अल्लाह की बात मानते तो आप फरिश्ते से भी ऊंचे हैं। अगर नहीं मानेंगे तो आप फिर शैतान जैसे बन जाते। तो ये इम्तिहान है। आप मुझे पूछ रहे कि एग्जामिनेशन में टीचर कुछ लोग को फेल क्यों करती है। नहीं, एक्चुअली जो आप बोल रहे हैं, मैं ये बोल रहा हूँ, आज की डेट में हजारों लोग डेली मरते हैं और हजारों बीमारियां पैदा होती हैं। जन्म जन्मांतरों से हमको कुरान है, उस शिक्षा दी जाती, फिर भी लोग अमल क्यों नहीं करते। भाई साहब ने पूछा हजारों लोग मर रहे, भाई साहब उससे ज्यादा लोग पैदा हो रहे, हजारों लोग मर रहे उससे ज्यादा लोग पैदा हो रहे हैं, पैदा हो रहे हैं ना। ये अल्लाह का, मरने से आप जहन्नम में नहीं जाएंगे। मरना मतलब इम्तिहान का टाइम घंटी बज गई। इंसान है भाई साहब। हाँ। आप सवाल कह रहे, मुझे जवाब देना, बाकी लोग भी ठहरे हुए। जी जी। आप अगर सवाल पे सवाल पूछते जाएंगे तो बाकी लोगों को वक्त नहीं मिलेगा। उसूल है क्या, एक सवाल पूछना, मैं आपको दो की इजाजत दिया, तीन की दिया। आप अगर बहस करने लगेंगे तो मुश्किल हो जाएंगी। नहीं, बहस नहीं कर रहा, नहीं, क्योंकि ये सवाल जो आपका सेशन है, आप जो सवाल के उसका जवाब नहीं सुने, दूसरा सवाल पूछ रहे। आपने पूछा कि हजारों लोग मर रहे, तो मैं कह रहा हूं कि हजारों लोग पैदा भी हो रहे फिर भी पॉपुलेशन का प्रॉब्लम है, हजारों बीमारियां पैदा हो रही हैं। अब बीमारी से अगर अल्लाह की इबादत करेंगे, कुरान के मुताबिक चलेंगे तो क्यों बीमारी फैलेगी, लोग क्यों नहीं करते। आज इस्लाम भाइयों में कितने लोग हैं जो दरगाह पे जाते हैं, दरगाह को खुदा मानते हैं। भाई साहब ने कहा कि बहुत से लोग बीमार हो रहे। बीमारी दो किस्म की होती है। आप एक ये जैसे इस्लाम में हमारे भाई हैं और कितने सारे भाई हैं,
कितने लोग खुदा अल्लाह पाक को मानते हैं, ये सत्य बात है, ये मैं भी मानता हूँ, और हर इंसान को अमल करना चाहिए। आज इस्लाम को मैं भी मानता हूँ। हेलो हेलो, कोई भाई साहब, आपके आखिरी सवाल का जवाब दूंगा। भाई साहब, आपके आखिरी सवाल का जवाब दूंगा। आप बोलते बहुत से लोग बीमार होने के दो किस्म के होते हैं, एक होती जिस्मानी बीमारी, एक होती रूहानी बीमारी। जिस्मानी बीमारी के वजह से कोई भी जन्म में नहीं जाएगा। बीमार होना इंसान की फितरत है, नॉर्मल, कुछ गलत बात नहीं बीमार होना। बीमार होना का मतलब नहीं कि आप जन्नत में नहीं जा सकते, लेकिन रूहानी बीमारी होंगी तो प्रॉब्लम है। बहुत से लोग कहते अपने आप को मुसलमान, अगर शिर्क करते तो उसे जन्नत नहीं मिलेंगी। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, बाकी लोगों को छोड़ो, आप एक खुदा में मानते? खुदा को मानता हूँ। आप बुत परस्ती को गलत समझते हैं, सही समझते? गलत है ना वो। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? अभी खुदा तो एक है, अभी अल्लाह ताला कितने पैगंबर भेजता है मैं भी नहीं जानता। मैं भी नहीं जानता हूँ, लेकिन मुझे ईमान रखना पड़ेगा जितने पैगंबर है वो सही है, और आखिरी पैगंबर पे तो ईमान रखना पड़ेगा। मैं भी नाम नहीं जानता हूँ जितने पैगंबर है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि इस जमीन पे 1,24,000 पैगंबर है, नाम से सिर्फ 25 का जिक्र है कुरान मजीद में। मैं उन पे ईमान लाता हूँ, लेकिन अमल करता हूँ आखिरी पैगंबर के सुन्नत और सीरा पे। मैं पूछना चाहता हूँ, आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? मैं मानता हूँ पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब के जो कुरान में लिखा हुआ है, लोगों को अमल करना चाहिए, मेरे को भी अमल करना चाहिए। छोड़ो, आप अमल करने को तैयार है? मैं कोशिश करता हूँ अब चलने की। बिल्कुल सही, कोशिश करो, अमल में ऊंच नीच चलेगा। कोशिश करते क्या आप? कोशिश करता हूँ। आप मानते खुदा एक है? खुदा एक है। आप मानते बुत परस्ती गलत है? हाँ गलत है। आप मानते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? खुदा एक है। आज मैं इस्लाम कबूल करूँ, आपके मैंने कलमे को मैं कबूल किया, पर अगर मैं गलत करूंगा तो गलत है ना, खुदा भी गलत है। यही सवाल मुझे एक शख्स ने पहले पूछा था, अगर मैं इस्लाम कबूल करूँ, मुसलमान बनूं और कुछ गलती करूंगा तो गलती मैं नहीं, ये इंसान है। मालूम है, अब मैं भी गलती करता हूँ। मैंने पहले कह चुका हूँ कि ये डॉक्टर जाकिर नाइक, मैं ये नहीं कहता कि मैं 100% सारी बातों पर अमल करता हूँ इस्लाम की। मैं ये नहीं कहता 100% मैं पक्का मुसलमान हूँ। मैं कोशिश करता हूँ। ये इंसान गलती का पुतला है, इंसान गलती करेगा ही। अल्लाह के मेहरबानी के बिना, अगर अल्लाह मेहरबान नहीं है तो कोई भी इंसान जन्नत में नहीं जा सकता, ना तुम ना मैं। आप समझ रहे? जी। गलती करे प्रॉब्लम नहीं, लेकिन सबसे अहम गलती से दूर रहो, बुत परस्ती। आप बुत परस्ती से दूर रह सकते? कोई नहीं बच सकता उससे। बुत परस्ती से बच सकता मैं बचाऊं? आप बचना चाहेंगे बुत परस्ती? कैसे आप बचे? बुत परस्ती मतलब आइडल वर्शिप, मूर्ति पूजा। मूर्ति पूजा से बचा हुआ हूँ। बस, आप मूर्ति पूजा से बचना चाहेंगे? आप बचे ना मूर्ति पूजा से? खुदा, आप वादा देते जिंदगी में मूर्ति पूजा नहीं करेंगे? खुदा को मानता हूँ, अल्लाह पाक को, निराकार है, उसका कोई आकार नहीं है। मूर्ति पूजा लोग करते हैं, लोगों की आस्था होती है, जो करते हैं करते हैं। आप करते? मैं खुदा को मानता हूँ, दरगाह पे भी जाता हूँ, मंदिर पे भी जाता हूँ, कोई जाना कोई गलत नहीं है। कई सारे भाई आखिरी पूछूंगा कि गलत जगह पे जाना गलत है, सही जगह पे जाना सही है। आपको अगर अल्लाह की इबादत करना है तो जाइए मस्जिद में। मस्जिद मतलब सिजदा की जगह, जहाँ नमाज पढ़ी जाती है, जगह को क्या कहते हैं? मस्जिद। जी, आप मस्जिद जाओ, वो सही जगह है। मस्जिद जाके अल्लाह की इबादत करो, वो सही है। उसके अलावा आप गलत जगह जाएंगे तो आप सही रास्ता नहीं पाएंगे। इसीलिए मैं कहता हूं, आपको सिर्फ अल्लाह की इबादत करना चाहिए, मूर्ति पूजा नहीं करना चाहिए, और अल्लाह के पैगंबर पे अमल करना चाहिए, अल्लाह के पैगंबर पे मानना चाहिए। अगर आप तीन चीज पे मानते कि खुदा एक है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं है, और मूर्ति पूजा गलत है, और मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर है, तो आप इस्लाम के रिलीजन में दाखिल हो सकते हैं। अमल आस्ते आस्ते आएगा, अमल आस्ते आस्ते आएगा। जरूरी नहीं कि आप आज आपने इस्लाम कबूल किया तो 100% मुस्लिम होंगे। 100% होना कोई 100% होना मेरे बस में भी नहीं है। हमें कोशिश करना चाहिए धीरे धीरे 50%, 60%, 70%, जितना हो सके उतना बेहतर है, लेकिन पहले दाखिला तो लेना चाहिए। आप स्कूल में पहले दाखिल तो लो। अरे उस खुदा पाक के हमारे दिल में
लोग कहते हैं रूह जो अजय अमर है वो कभी मर नहीं सकती, नापाक नहीं हो सकती, और वो चीज अपने अंदर है, खुदा अपने उसके एक अंश है, हम लोग जिसको कभी देखा नहीं है किसी ने। खुदा को देखने की जरूरत नहीं, खुदा के अहकाम पे अमल करने की जरूरत है। जी, जी। खुदा की ताकत देखो, खुदा का पावर देखो, वही काफी है। खुदा को खुद देखना जरूरी नहीं है। आप अगर एक खुदा में मानते, बुत परस्ती नहीं करते और पैगम्बर में मानते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो काफी है शुरू होने के लिए। फिर उनके अहकाम पे कुरान पढ़िए, अमल कीजिए, बाद में आएगा। आप एडमिशन लेना चाहते? मैं खुदा को, अल्लाह पाक को मानता हूँ और मानता रहूंगा, पर ये मैं ये नहीं सोचता कि मतलब अभी आपके बोलने से, मैं मानता हूँ कि आप सही बोल रहे हैं, कोई गलत नहीं है, पर मेरा दिल एक्चुअली बोल रहा कि खुदा निराकार है, उसको दिल से पुकारो, वो है। और लोगों को यहाँ से इस कैंप पास जाने के बाद लोग सोचेंगे कि गलत बोला, अच्छा बोला, लोग उसमें खूबियां निकालेंगे, और जो सही है वो अल्लाह ताला की बात को समझेगा। और यहाँ से कितने हजारों लोग हैं और लाइव टेलीकास्ट आज टीवी पे देख रहे हैं, और उन सभी से गुजारिश करूंगा कि उस अल्लाह पाक निराकार ईश्वर पे अमल करे, ना कि एक दूसरे की बुराई करे। और आपसे भी मैं ये चाहता हूँ, दरखास्त चाहता हूँ कि आप बहुत बड़े हैं एज में और मैं आपसे बहुत छोटा हूँ, और ज्ञान में भी आप मेरे से काफी बड़े हैं, पर एक मैं मूर्ख बालक हूँ, और मैं यही जानता हूँ कि खुदा अल्लाह पाक एक है। लोगों को सिर्फ ईमान रखना चाहिए, इंसानियत रखना चाहिए, और उस खुदा अल्लाह पाक को राम में चलना चाहिए, कोशिश करना चाहिए। मैं सब कहते खुदा है कि मैं दुआ करूंगा अल्लाह ताला आपको और हिदायत दे। जब आपका दिल से आप मान लेंगे कि मजहब सही आप कर सकते, अभी आप अगर उससे संतुष्ट नहीं है तो मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा कि आप इस्लाम कबूल करें। और पढ़िए कुरान मजीद के बारे में। जब आप लोग को बोल रहे खुदा एक है, एक है, आप कबूल कर रहे क्या? वो आप जाने और आपका खुदा जाने। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह से आपको हिदायत दे। मैं चाहूंगा कि कोई वॉलंटियर अगर इसको कुरान मजीद का तर्जुमा देख सके उसके ऊपर पढ़िए, और कुछ अगर परेशानी पेश है कुरान मजीद के बारे में आप मुझे इंशाल्लाह डोंगनी में आके सवाल कर सकते हैं। नहीं, कुरान में कोई गलत नहीं लिखा हुआ है।